अगर आप नीले कलर की गाड़ी लोगे तो लोग कहेंगे पीले कलर की क्यों नहीं ली। कोई भी नया बिजनेस शुरू करोगे तो लोग कहेंगे इतना रिस्क मत लो, तुम्हें जॉब करना चाहिए। यहां तक कि शादी करोगे तो भी लोगों के पास बहुत कुछ है कहने को। थोड़ी जल्दी कर ली या बहुत लेट से करी है, लाइफ पार्टनर गलत चुन लिया। अगर आपको एग्जाम में ज्यादा मार्क्स मिले तो लोग कहेंगे चीटिंग करी होगी, और कम आए तो बोलेंगे पढ़ाई नहीं करी होगी। लोग तो कहते रहेंगे क्योंकि लोगों का काम है कहना। बस तुम जिंदगी में एक बात याद रखना, लोगों के कहने पे तुम अपना रास्ता कभी मत बदलना। शुरुआत कर ही दी है तो या तो सफल